नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एमडी क्लासेस की यूट्यूब चैनल में। देखिए 27 सितंबर के सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। इसके तुरंत बाद आपको इसमें हम लोग बात करेंगे जीएस, रीजनिंग और आपके जो जीके से क्वेश्चन पूछेगा उन सभी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो, एनालिसिस वीडियो आप लोग जरूर देखा करिए और काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा बता दें कि अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, नीचे उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट कि आप अनअकैडमी में मुझे फॉलो करके उसका लर्निंग प्लेटफॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। लर्निंग आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप मिल जाएगी गूगल प्ले स्टोर पे, वहाँ से आप उसे डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। जहाँ पे मैं मैथ के एडवांस और अर्थमेटिक दोनों के दोनों क्रैश कोर्स कंप्लीट करा रहा हूँ। मतलब कि सारे के सारे चैप्टर हम कंप्लीट करा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो सिंपल आप उसका प्लेटफॉर्म लर्निंग प्लेटफॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं आपने गूगल प्ले स्टोर से, या फिर आप नीचे बहुत सारे लिंक दिए हैं उस पर भी क्लिक करके आप सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आज के दूसरे शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए तो जो काफ़ी महत्वपूर्ण है उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आवर्त सारणी का पहला उपधातु कौन सा है। तो इसका बोरान बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको पता है हाइड्रोजन, हीलियम, फिर आता है आपका लिथियम, फिर आता है बेरिलियम, तब आता है आपका 5वां नंबर बोरान। बोरान क्या है? एक उपधातु यानी कि एक मेटलॉइड है। शुद्ध जल का पीएच पूछा गया, यानी जो नेचुरल वाटर होता है, तो अगर नेचुरल वाटर है तो 7 ही होगा, ठीक है। फीमेल का गुणसूत्र, देखिए कल वाले थर्ड शिफ्ट में आया था कि मेल का गुणसूत्र, तो मेल के गुणसूत्र में हम लोग क्या करते हैं 44 + XY करते हैं। आज फीमेल का पूछा गया, फीमेल का क्या होता है 44 + XX होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा विशिष्ट प्रतिरोध किसका होता है? तो इंसुलेटर जो होते हैं उनका सबसे ज़्यादा विशिष्ट प्रतिरोध होता है। ये सभी के सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, जरूर देखिए इन सभी चीज़ों को। आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से भी आप इन चीज़ों को पढ़ सकते हैं। कोशिका में भरा जो तरल पदार्थ होता है वो क्या कहलाता है? प्रोटोप्लाज्म होता है। जो आपके हमारे जो कोशिकाओं में भरा होता है तरल पदार्थ, उसको हम लोग प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। एक क्वेश्चन आता है कि कौन सा अल्कली ग्रुप से संबंध रखता है। तो मैग्नीशियम, मैंगनीज और आपका सोडियम दिया होता है, तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा वो मैग्नीशियम। F = ma से संबंधित 2 प्रश्न आए थे, तो F = ma में है क्या मैं आपको बता देता हूँ। अगर क्वेश्चन आए होंगे तो आप उस हिसाब से देख सकते हो कि कौन सा आंसर सही है। F जो होता है वो फोर्स होता है, यूनिट जो इसका दिया होगा आपको न्यूटन में दिख रहा होगा। M होता है मास, इसका जो दे रहा होगा आपको किलोग्राम में दिख रहा होगा। और A होता है एक्सेलरेशन, ठीक है, यहाँ से आप निकाल सकते हैं। इससे 2 क्वेश्चन आए थे। और P = WT बराबर से भी 2 क्वेश्चन आए थे। तो ये एक नया न्यूमेरिकल आ गया है और हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको न्यूमेरिकल की एक कंप्लीट वैल्यू दे दे, कंप्लीट एक वीडियो दे दे, ताकि आप न्यूमेरिकल के सारे क्वेश्चन वहाँ से देख पाएंगे। तो अगर आप चाहते हो न्यूमेरिकल की आपको वीडियो मिल जाए तो जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिएगा। मैं इसको नोट कर ले रहा हूँ अपने कॉपी में कि आपको किस वीडियो देनी है, तो न्यूमेरिकल मैं नोट कर ले रहा हूँ। अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। एक क्वेश्चन ये आता कि उभयचर क्या होते हैं। तो आपको सिंपल एक चीज़ तो पता ही है उभयचर का। हो सकता है क्वेश्चन ये आया कि इनमें से आपके पास 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, पूछा गया हो इनमें से उभयचर कौन है। लेकिन जो क्वेश्चन मुझे लग रहा था, जो बच्चों ने भेजा जिस हिसाब से, उसमें ये आता है कि उभयचर होते क्या हैं। तो जो जल और थल, यानी कि जो जल में भी आपके रह लें और स्थल में भी चल रहे, वहाँ पे भी जिंदा हो सके, तो वो उभयचर होते हैं। जैसे मछलियाँ क्या हैं, वो उभयचर नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप उन्हें जल से बाहर ले आओगे तो वो क्या हो जाएंगी, मर जाएंगी। लेकिन जो मेढक होते हैं उनको जल से ले आओ या बाहर ले आओ तो देखो दोनों जगह वो जिंदा रह सकते हैं। वैलेंसी से संबंधित लगातार प्रश्न आ रहे हैं और आज भी पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन आया था कि आंखों में जो तरल पदार्थ भरा होता है उसे हम क्या बोलते हैं। तो मुझे इसका नाम नहीं पता, अगर आपको पता तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। ऑस्ट्रेलिया का नेशनल पक्षी पूछा था आपसे कौन है, तो ईमू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो ईमू है वो ऑस्ट्रेलिया का नेशनल पक्षी हो जाता है। पश्चिम बंगाल की सीमा कितनों देशों से लगती है। तो पश्चिम बंगाल की जो सीमा कुल मिला के 3 देशों से लगती है। मैं आपको नाम बता देता हूँ, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। ये 3 देश हैं जिससे पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है। भारत का नाम किस नदी से लिया गया, तो इंडस नदी से लिया गया। फेमस क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन था। महाराष्ट्र के ब्रांड एम्बेसडर पूछा गया, तो आमिर खान है महाराष्ट्र के ब्रांड एम्बेसडर। गृह मंत्री का नाम पूछा गया था भारत के, तो गृह मंत्री कौन है, राजनाथ सिंह है। तो गृह मंत्री पूछा जा सकता है आपसे। मुख्यमंत्री भी हर राज्य के मुख्यमंत्री पूछा सकता है, हर राज्य के राज्यपाल भी पूछा सकता है, क्योंकि अभी आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि असम के राज्यपाल के बारे में पूछा गया। तो ये सब चीज़ें आप याद कर लीजिए, इसमें से क्वेश्चन लगातार आ रहे हैं। एक क्वेश्चन आता है मानव संसाधन विकास मंत्री। जितने सेंट्रल मिनिस्टर यानी जितना भी केंद्रीय मंत्री है वो आपको याद होने चाहिए, चाहे मानव संसाधन विकास मंत्री यानी कि HRD मिनिस्टर हो, या फिर कल आपसे पूछा गया था खेल मंत्री के बारे में, वो भी आपसे पूछा सकता है। तो इस समय जो अगर बात करेंगे HRD मिनिस्टर की यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्री की, तो प्रकाश जावड़ेकर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मैराडोना पूछा था ये किस खेल से, किस देश से संबंधित है। काफ़ी आपको पता है काफ़ी फेमस खिलाड़ी है, काफ़ी अच्छा खेलते, तो अर्जेंटीना से संबंधित है। नीति आयोग से क्वेश्चन फिर आ गया, तो नीति आयोग से पीछा आपका नहीं छूट रहा है और ना ही पीछा छूटने वाला है, क्योंकि पेपर तो 4 महीने चलेगा। अगर उन्होंने एक टॉपिक उठा लिया तो उस टॉपिक से उसको वो 10 दिन तक कंटिन्यू करेंगे, उस 10 दिन तक उस टॉपिक से क्वेश्चन लगातार पूछेंगे। तो अगर फुल फॉर्म आपसे पूछा नीति आयोग को, तो फुल फॉर्म क्या हो जाएगा आपके पास, फुल फॉर्म हो जाएगा नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया।
मेजर ध्यानचंद का जन्म पूछा गया था। थोड़ा सा नया क्वेश्चन है, अभी जन्म भी याद कर लीजिए, जो भी जितने फेमस पर्सनालिटीज है उनकी जन्म आपको याद होना चाहिए कब हुआ था। तो 29 अगस्त, रीजन भी है कि इस पे कई सारे दिवस मनाए जाते हैं। 29 अगस्त 1905 को मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था। सुंदरवन का डेल्टा ये कहाँ पर स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है, आपको पता ही है। 2 बुक आई थी, दोनों बुक देखिए अलग अलग जगहों पे आई थी। पहला आया था, सिंपल था, प्लेइंग इट माई वे, ये किसने लिखी है? सचिन तेंदुलकर ने लिखी, आपको पता है। और व्हाट आई डू आई डू, ठीक है, व्हाट आई डू ये किसने लिखी? रघुराम राजन ने लिखी, जो आपके आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। मॉनेटरी पॉलिसी जो है किसके द्वारा लागू की जाती है? तो आरबीआई के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। किसी भी तरीके का मॉनेटरी पॉलिसी होता है, यानी कि अगर वित्त हम बोल सकते हैं, वित्त पॉलिसी इतनी भी है तो उसको कौन लागू करता है? आरबीआई लागू करती है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल कब बनी थी? 6 अगस्त 1952, ये आपके ऑप्शन में होगा और यही बिल्कुल वहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के बारे में पूछा गया था। एक आपको पता ब्रांड होती है, ब्रांड होता है लॉरियल्स, इसका नाम हम लोग बोलते हैं, आपने टीवी पे ऐड भी देखा होगा। तो उसके ब्रांड एम्बेसडर पूछा था। तो देखिए लॉरियल्स जो है ये ब्रांड एम्बेसडर चेंज करते रहते हैं, इन्हें जैसे भी इनके प्रोडक्ट होते हैं उस हिसाब से ये पॉपुलैरिटी को देखते हैं कि किसकी पॉपुलैरिटी ज़्यादा है। तो इन्होंने सबसे पहले आपको कैटरीना को बनाया था, फिर इन्होंने चेंज कर दिया और अब ये है दीपिका पादुकोण, ठीक है, लॉरियल्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं। फतेहपुर सीकरी पूछा था उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो आगरा में स्थित है फतेहपुर सीकरी। जबलपुर किस नदी के किनारे है? तो नदी के किनारे वाले शहर भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो भी आपको याद होना चाहिए। तो जबलपुर के बारे में पूछा गया, तो जबलपुर का आंसर क्या हो जाएगा? आपका सही हो जाएगा नर्मदा। साइंस डे कब मनाया था? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है साइंस डे, ठीक है। तो दिवस वाले तो क्वेश्चन आ ही रहे हैं, आपके स्टार्टिंग से दिवस वाले क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इंडियन बैंक के सीईओ पूछा गया था, तो किशोर खरत, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएंगे, इंडियन बैंक के सीईओ। असम के राज्यपाल का नाम पूछा गया, देखिए मैंने आपसे बताया था कि राज्यपाल का नाम पूछा जा रहा है। तो असम के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी जी। गरुड़ शक्ति अभ्यास किन 2 देशों के बीच है? तो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच है, ठीक है। गरुड़ शक्ति अभ्यास किन 2 देशों के बीच होती है? इंडिया और इंडोनेशिया के बीच होती है। रीजनिंग का आप देख सकते हैं, एक बार शेड्यूल देख लीजिए। सिलोजिज्म से आपके पास 2 से 3 क्वेश्चन आए थे, एनालॉजी से आपके पास 2 से 3 क्वेश्चन आए थे। कुछ खास हम नहीं कह सकते, कुछ खास चेंजेस आए हैं। डायरेक्शन से भी लगातार क्वेश्चन आ रहे थे, क्लॉक से भी लगातार क्वेश्चन आ रहा है। तो हर एक टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, कोई खास चेंजिंग नहीं आ रही है। कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, यदि 5 फरवरी 2018 को सोमवार है तो 5 फरवरी 2019 को कौन डे होगा? तो अगर लीप वगैरह नहीं आता है तो हम सीधे एक दिन उसमें ऐड कर देते हैं। अगर लीप वगैरह आ जाता तो वही दिन हो जाता है। तो अगर लीप नहीं है तो हम क्या करेंगे? एक दिन उसमें ऐड कर देंगे। ना ही आपको पता 2018 कोई लीप ईयर है, ना ही 2019 कोई लीप ईयर है। तो अगर इस दिन सोमवार है तो अगले का पूछेगा अगले साल में, तो क्या हो जाएगा? मंगलवार हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था वेन डायग्राम का, सिंपल क्वेश्चन था, लाइट, स्कूल और वाटर का वेन डायग्राम। तो तीनों ही क्या है? अलग अलग है। कोई मतलब निकल रहा आपका? आप प्रकाश, स्कूल, वाटर, अगर वैसे निकालोगे स्कूल में पानी और प्रकाश दोनों ही होता है। ये हम कह सकते हैं कि भाई स्कूल में पानी और प्रकाश दोनों ही होता है, लेकिन ये कोई सटीक नहीं बैठता कि हाँ भाई उसके अंदर होता ही होता है। लाइट और वाटर, प्रकाश जो होता है और भी जगह होते हैं। तो इस तरह से हम इसको नहीं कर सकते। अगर आपसे पास पूछता है डॉक्टर, आदमी और औरत, ठीक है, तो डॉक्टर जो है वो आदमी भी हो सकता है, औरत भी हो सकता है। तो हम कर सकते थे भाई हाँ ठीक है, इन्हीं दो लोग में से होता है, कोई जानवर नहीं हो सकता। या तो वो आदमी होगा और या तो वो औरत होगा, नहीं होगा या तो मेल होगा या तो फीमेल होगा। हम इतना कह सकते हैं कि कोई जानवर तो नहीं होगा, बच्चे भी नहीं होंगे। वो बच्चे अगर हो भी तो मेल होंगे या फीमेल होंगे। लेकिन लाइट जो है वो सिर्फ ऐसा थोड़ी है कि आपके स्कूल में ही रहती है, इसीलिए यहाँ पे तीनों क्या होंगे? अलग अलग होंगे। और इस चीज़ का आपको खासा ख्याल रखना है और यहीं पे आप गलती मत करिएगा। मुझे पता है कई सारे बच्चों ने आंसर मेरे पास भेजे में 4 ऑप्शन, कहा कि सर ये हो सकता है, तो मैंने उन्हें तुरंत मना कर दिया। और कुछ क्वेश्चन मैं लेके भी आपको पता, मैं कल से सेंटर पर लगातार जा रहा हूँ। पहले शिफ्ट का मैं इसलिए एनालिसिस नहीं कर पाया क्योंकि कुछ काम हो मुझे पड़ गया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट कार्ड था, मैं इसलिए नहीं कर पाया। लेकिन अभी मैं तुरंत आपके लिए एनालिसिस करता हूँ और मैं सेंटर से क्वेश्चन मैक्सिमम खोजने की कोशिश करता हूँ। सेंटर मैं देखता हूँ, मेरे पास में सेंटर पड़ा हुआ एक स्कूल है और वहाँ पे मैं क्वेश्चन बच्चों से पूछता हूँ। लेकिन बच्चे क्वेश्चन इतना कम बताते कि मिल नहीं पाते। एक बच्चा जो है 5 से 6 क्वेश्चन याद कर पाता, वो भी नहीं याद कर पाता अगर मानिए उसने बहुत जल्दी से क्वेश्चन को नहीं सॉल्व किया है। वो भी वही क्वेश्चन याद कर पाता जो क्वेश्चन उसके फंसे हैं, यानी 2 क्वेश्चन वो नहीं कर पाता है ना जीएस जीके का, वही उसको याद आता है, या फिर मैथ का उसको वही याद आता है। बाकी वो टॉपिक बता देता कि सर इससे इतना कठिन क्वेश्चन आया था, इससे इतना हार्ड क्वेश्चन आया था, लेकिन क्वेश्चन एग्जैक्ट आया क्या था वो थोड़ा सा मुश्किल वाली बात हो जाती है। तो मैं सेंटर पे जाके आपके लिए क्वेश्चन लेके आऊँगा और ये मैं कर भी रहा हूँ, मैं रोज जा भी रहा हूँ। कल से स्टार्ट किया मैंने 3rd शिफ्ट से और आपके लिए क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी पुरानी तो वीडियो एक बार देख लीजिए। और भी बातें करते हैं हम लोग। अभी एक क्वेश्चन देखिए आपका आया था, मेंढ को अगर हम लोग 35-44 बोल सकते हो तो ईयर को क्या बोलते हैं? सिंपल क्वेश्चन है, मेंढ को अगर 35-44 बोलेंगे तो ईयर को क्या बोलेंगे? देख लीजिए, मेंढ लिखा हुआ है, एम क्या होता है? 3, एम क्या होता है? 13 होता है, ई क्या होता है? 5, E5, एन क्या होता है? 14 और डी क्या होता है? 4। तो यूनिट डिजिट वाला जो नंबर है वही उसने लिखा है। जैसे 4 ले लिया, इसका क्या ले लिया लास्ट में 4 ले लिया, इसका ले लिया उसने 5 और इसका लिखा 3, तो 35 54 हो गया।
इसी तरीके से ईयर की अगर बात करेंगे तो वाई कितना होता है 25, ई 5, ए 1 और ये 18, तो 8 1 5 5, 8 1 5 5, 55 18 सही हो जाएगा। तो यूनिट डिजिट को लेके क्वेश्चन को सॉल्व करा, आराम से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था अगर 2 से 5 फिर 4 फिर 7 फिर 6 फिर समथिंग अगला नंबर क्या आएगा। बिल्कुल सिंपल है, देखिए 2 दूनी 4 और 2 6 हो रहा है, इसी तरीके से 5 2 7 और 2 9 हो जाएगा और बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था अगर हम आटे से रोटी बना सकते हो तो मिट्टी से क्या होगा, तो मिट्टी से क्या बनाते हो आप भाई, बर्तन बनाते हो और क्या कर सकते हो, ठीक है, बर्तन बना हुआ तो मूर्ति बनेगा मिट्टी से। देखिए जिनका पेपर आगे से अपने होने वाला है उनके लिए इंपॉर्टेंट खबर ये बता दें कि सीवीटी टेस्ट मिल रहा है आपको, सिर्फ 30 मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, कितने में 150 रुपये में मिलने हैं आपको 30 मॉक टेस्ट। लेकिन अगर आप हमारे चैनल से लगातार जुड़े हुए हैं तो आपको 20% का ऑफ मिल जाएगा, यानी आपको यही मॉक टेस्ट सब मिलेंगे सिर्फ 120 रुपये में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी आसान है और ख़रीदना और सिंपल चीज़ है, और आपको इसका लेवल ऐसा मिलेगा ना जो एग्जाम में सेम पूछा जा रहा है, तो काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी ज़रूरी है। आप महंगे मॉक टेस्ट खरीदो 400-500 कोई मतलब नहीं है, 30 मॉक टेस्ट जब आपको 150 में मिलना है तो आप क्यों ना खरीदो, सीधी सी बात है। काफ़ी अच्छा मॉक टेस्ट है, जरूर खरीदिए। 30 मॉक टेस्ट है, नीचे आपको लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, कूपन कोड भी दिया है, और कोई भी दिक्कत हो तो आप नीचे एक नंबर मैंने दे दिया, उस पर आप कॉल करके सारी चीज़ें जान सकते हैं। और इसके अलावा बता दें आप उसको मॉक टेस्ट देने के बाद ऑल इंडिया में आपकी क्या रैंकिंग है आप वो भी जान सकते हैं, तो काफ़ी बेहतरीन है, जरूर खरीदेगा। थैंक यू सो मच वॉचिंग वीडियोस, थैंक यू सो मच, प्लीज डू लाइक एंड शेयर।